हाय दोस्तों, आप लोगों के लिए मैं स्वीटन कंपनी का 4 इंच स्पीकर। पहले हम देखेंगे इसके पीछे का लुक। पीछे स्वीटन कोलकाता 4 ohms 6 वाट। ये वाला प्लस है, ये वाला माइनस है। ये वाला स्पीकर हाई फ्रीक्वेंसी में काम करता है। हम लोग देखेंगे, इसका वॉइस चेक करेंगे, इसका साउंड कैसा है ये भी देखेंगे। ये वाला स्पीकर, ये ऊपर का जो पेपर है, ये पेपर कौन का ही है। फिनिशिंग तो बढ़िया है। ये वाला जो हाई फ्रीक्वेंसी है वो वाला ये कवर करता है। हम देखेंगे इसका वॉइस, इसका साउंड क्वालिटी सब कुछ चेक करेंगे इसी वीडियो में। पहले कनेक्शन करता हूँ, ठीक है, उसके बाद इसका साउंड चेक करेंगे। हो गया कनेक्शन, अब इसका साउंड चेक करेंगे। ठीक है दोस्तों, फिर मिलेंगे दूसरी वीडियो में। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करके जाना।